क्या आपने कभी सोचा है छींकते समय हमारी आँखें अपने आप बंद क्यों हो जाती हैं? कुछ लोग सोचते हैं कि अगर आँखें खुली रहें तो वो बाहर निकल सकती हैं, लेकिन ये सच नहीं है। असल में जब हम छींकते हैं तो हमारे दिमाग में से ऑटोमेटिक सिग्नल निकलते हैं, जो हमारे चेहरे की मांसपेशियों को कंट्रोल करता है और उसी वजह से हमारी आँखें बंद हो जाती हैं। लेकिन ये हमारे शरीर का एक सेफ्टी सिस्टम है जो हमें तेज दबाव और बाहर के बैक्टीरिया से बचाता है। और मज़े की बात ये है कि छींकते समय आँखें खुली रखना लगभग बहुत मुश्किल होता है। अब ये फैक्ट अपने उस दोस्त को भेजो जो छींकते समय डर जाता है। ऐसे ही क्रेज़ी फैक्ट्स के लिए फॉलो करें।